हेलो फ्रेंड्स। तो आज हम बात करने वाले हैं कि रेलवे के जो फॉर्म आए हैं RRCWR NTPC के, उसको हम ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं अपने घर बैठे कंप्यूटर और लैपटॉप से या मोबाइल से। तो आज हम इसी के बारे में फुल डिटेल में स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मनी ट्रैक को सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना, और हो सके तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। तो हम इसके सबसे पहले नोटिफिकेशन के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे कि कैसे हम इसको अप्लाई करें। तो नोटिफिकेशन में मैं आपको बता दूं कि यह इसकी डेट है जी 1 जुलाई 2019 को स्टार्ट हुआ था, और इसकी जो लास्ट डेट है वह है 30 जुलाई 2019। तो आप और इसकी एप्लीकेशन फ़ीस या आप अप्लाई करेंगे तो उसकी जो फ़ीस है वो जनरल OBC ST ऑल कैंडिडेट्स के लिए 0 है। तो आपको इसमें कोई भी पेमेंट नहीं देनी पड़ेगी। तो लास्ट डेट मैंने आपको बता दी है 30 जुलाई है, इसलिए आपको हो सके तो जल्दी ही अप्लाई करते हैं। और इसकी पेमेंट है नहीं। तो इसकी एज के बारे में, एज लिमिट के बारे में बात करते हैं। एज लिमिट आपकी 1/7/2019 तक काउंट की जाएगी। आपकी जब आपका बर्थ है यानी जन्म हुआ है उससे लेके 1/7/2019 तारीख 2019 तक आपकी काउंट की जाएगी। तो आपकी मिनिमम एज जो चाहिए वो 18 ईयर्स है, और जो मैक्सिमम एज है वो 42 ईयर्स जनरल के लिए, और OBC के लिए 45 ईयर्स है, और मैक्सिमम एज जो SC और ST के लिए वो 47 ईयर्स है। तो एज के बाद हम अगली बात करें वैकेंसी की इसकी, तो इसमें टोटल वैकेंसी 725 हैं जिन पर आप अप्लाई कर सकते हैं, जो कि जनरल OBC SC ST अलग अलग में कैटेगरी में बांटी गई हैं, और अलग अलग पोस्ट पे, जैसे जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट में जनरल 65 हैं, OBC में 22 हैं, SC में 11 हैं, ST में 7 है, और टोटल जितनी है जो जूनियर क्लर्क सब कम टाइपिस्ट की 115 है। और इसमें जो आपकी एजुकेशन मांगी गई यानी योग्यता, वो आपकी इंटर मांगी गई है, यानी इंटर आप 50% नंबरों से पास हो, और इंग्लिश और हिंदी में टाइपिंग मांगी गई है, जो कि आपको टाइपिंग आना चाहिए। और अगली बात करें ट्रेन क्लर्क की, तो ट्रेन क्लर्क में जनरल के लिए 12 पोस्ट हैं, OBC के लिए 3 पोस्ट हैं, SC के लिए भी 3 पोस्ट हैं, ST के लिए इसमें एक भी पोस्ट नहीं है। टोटल पोस्ट इसमें 18 हैं। इसमें भी आपको इंटर मांगा गया है, वो भी 50% नंबरों से पास। और उसके बाद अगली बात करें तो अगली इसमें कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क की है, जो कि सबसे ज़्यादा पोस्ट हैं। इसमें 127 पोस्ट हैं जनरल के लिए। OBC के लिए भी 60 पोस्ट हैं, जो कि ज़्यादा हैं बाकी सबसे, और SC के लिए भी 35 हैं, और ST के लिए भी 16 हैं, और 238 टोटल हैं 238। और इसमें भी इंटर आपका मांगा गया, वो भी 50% मार्क्स से पास से आपकी 50% आनी चाहिए इंटर में। और जो अब हम अगले की बात करें तो वो है गुड गार्ड। उसके बाद है सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क और स्टेशन मास्टर, जिसमें गुड गार्ड में 57 है जनरल के लिए, OBC के लिए 22 हैं, SC के लिए 15, ST के लिए 6 हैं, और टोटल 100 हैं। और सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क में जनरल के लिए 65 हैं, और OBC के लिए 35 हैं, SC के लिए 20 हैं, ST के लिए 9 हैं, और टोटल हैं 129। और स्टेशन मास्टर इसमें आपका जो कि 38 है जनरल में, स्टेशन मास्टर में, OBC में 29 हैं, SC में 19 हैं, और ST में 9 है। टोटल आपकी 135 हैं। और इन तीनों में गुड गार्ड, सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क और स्टेशन मास्टर में आपकी बैचलर डिग्री मांगी गई है, जो कि इंटर के बाद की है। तो आप इसमें इंटर की आपकी मार्कशीट नहीं लगेगी, इसमें बैचलर डिग्री की लगेगी। और अब हम इसकी
नोटिफिकेशन के बाद अब हम आपको बताएंगे कि आप कैसे इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखते जाएं तो आपको एक एक चीज़ की पता चल जाएगा कि कहाँ कैसे आपको अप्लाई करना है। तो अब हम चलते हैं, जैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो मोबाइल से भी कर सकते हैं या अपने कंप्यूटर और लैपटॉप से भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले अप्लाई ऑनलाइन जूनियर क्लर्क और ट्रेन क्लर्क। तो इसमें रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा पहले आपको, फिर लॉगिन। अगर आप इसका करना चाहते हैं जूनियर क्लर्क और ट्रेन क्लर्क का। अगर आप स्टेशन मास्टर का अप्लाई करने चाहते हैं तो आप सेकंड वाले पे रजिस्ट्रेशन करें, और अप्लाई ऑनलाइन कम टिकट क्लर्क के तो यहाँ पे, और अप्लाई ऑनलाइन सीनियर कम टिकट क्लर्क और गुड कार्ड के लिए यहाँ क्लिक करें। और अगर आप डाउनलोड नोटिफिकेशन करना चाहते हैं तो डाउनलोड नोटिफिकेशन भी कर लें, और ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जा सकते हैं आप यहाँ से। तो आप इसकी लिंक मैं आपको अपने जो डिस्क्रिप्शन में उसमें दे दूंगा, जहाँ से आप डायरेक्ट इस पर आ सकते हैं। तो सबसे पहले हम रजिस्ट्रेशन बना लेते हैं। तो रजिस्ट्रेशन के लिए हम सबसे पहले स्टेप 1 पे चलते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स स्टेप 1 में अगर आप पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। उसके लिए आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर, जो कि ये लिखा है न्यू रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे क्लिक करें और अगले स्टेप पर बढ़ें। तो अगले स्टेप पर आप देखेंगे कि आपको यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म में आपका आपको पोस्ट नेम भरना पड़ेगा, किस पोस्ट पर करने जा रहे हैं, सीनियर क्लर्क, गुड गार्ड या ट्रेन मास्टर। तो आप उसका पोस्ट का सिलेक्ट कर लेना जिसपे, और आपको अपना फुल नेम भरना है। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भरनी है, और उसके बाद ईमेल आईडी, और यहाँ मोबाइल नंबर, और यहाँ यही कैप्चर भर के यहाँ आप OTP जनरेट कर दें जो आपने मोबाइल नंबर डाला है। तो आपका यहाँ OTP आ जाएगा SMS से, और इसके बाद आप इसको सबमिट कर दें। उसके बाद आपका जो तीसरा स्टेप है जिसमें आपको लॉगिन ID और पासवर्ड बनाना है। तो फिलहाल तो आपका बन जाएगा सबमिट करने के बाद। फिर आपको उसको बन जाने के बाद किसी में लिख लेना है, नोट कर लेना। उसके बाद आपको यह लिखने के बाद आपको फिर से लॉगिन करना है और अपना पासवर्ड बदलना है। तो लॉगिन करने बाद जो आपका पासवर्ड आया है उसको लॉगिन कर लें पासवर्ड डाल के। उसके बाद जो आपका 5वां स्टेप, उसमें आपको अपना पासवर्ड और चेंज करना है। तो आप यहाँ पे पुराना पासवर्ड और यहाँ पे न्यू पासवर्ड कंफर्म करके सबमिट कर दें या रीसेट पासवर्ड कर दें। इससे आपका जो पासवर्ड बन जाएगा। उसके बाद जो 6वां स्टेप है उसमें आपको फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद अब आपको यहाँ से भरना स्टार्ट करना है। तो जो आपका 7वां स्टेप है इसमें आपको अपनी इंफॉर्मेशन भरनी है। तो सबसे पहले आपको पोस्ट नेम, जो कि आप पहले ही भर चुके होंगे, तो आपको यहाँ आ जाएगा लिखकर, और फुल नेम में आप जो भी अपना नाम डालेंगे वो भी आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ भी आ जाएगी आपकी। अब यहाँ से स्टार्ट करना है, आपको फादर या गार्जियंस नेम डालना है, मदर नेम डालना है, जेंडर डालना है, आधार नंबर, कैटेगरी जिस भी कैटेगरी में आते हो। एक्स सर्विसमैन है अगर आप, तो एक्स सर्विसमैन सेलेक्ट करें, यस नो। तो इसके बाद आपको सेव और नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद जो 8वां स्टेप है उसमें फिर से आपको आना है, और यहाँ आपको मोबाइल नंबर भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपका मोबाइल नंबर पहले ही से डाल दिया जाएगा। स्टार्टिंग में डाला था आपने फर्स्ट स्टेप में, ईमेल आईडी भी डाली थी, इसलिए है नहीं भरना। उसके बाद आपको करंट एड्रेस भरना है। तो आप अपना यहाँ एड्रेस भर दें, पिन कोड और सिटी भी भर दें, डिस्ट्रिक्ट। तो और अगर आपका वही सेम भरना चाहते हैं तो सेम एज ए करंट एड्रेस पर क्लिक कर दें, और यहाँ पर आप क्लिक कर दें सेम एज, तो आपका वो फिर से फिल हो जाएगा। और यहाँ फिर से सेव और नेक्स्ट कर दें। सेव और नेक्स्ट करने के बाद आपका जो 9वां स्टेप आ जाएगा उसमें आपको अपनी एजुकेशन डिटेल के बारे में भरना है। तो आपको अपनी एजुकेशन के बारे में सबसे पहले हाई स्कूल का भरना है, हाई स्कूल का सब्जेक्ट भरना है, परसेंटेज भरनी है, और जिस भी बोर्ड या जिस भी यूनिवर्सिटी यानी अपने स्कूल का नाम लिखना है,
उसके बाद पासिंग ईयर, आप जिस साल में पास हुए हैं, और रोल नंबर डालना है हाई स्कूल का। उसके बाद आपको इंटर की भरनी है, मेन सब्जेक्ट जो आपके हाई इंटर में थे, मैथ, केमिस्ट्री, फिजिक्स जो भी हो आपके, वो भरना है। परसेंटेज, जितनी भी परसेंटेज आई आपकी, वो भरना है। और उसके बाद स्कूल का नाम या जिस भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से आपने किया हो, और पासिंग ईयर और रोल नंबर। उसके बाद आपको ग्रेजुएशन भरना है। तो ग्रेजुएशन अगर आपने गुड गार्ड, स्टेशन मास्टर और सीनियर कॉमर्शियल, तो आपको यहाँ ग्रेजुएशन की डिटेल भरनी पड़ेगी, नहीं तो नहीं भरनी पड़ेगी, क्योंकि बाकी सब में इंटरव्यू है, बस इन तीनों में ग्रेजुएशन। तो आप ग्रेजुएशन की डिटेल भर दें। उसके बाद जो और सेव और नेक्स्ट कर दें। जो आपका 10वां है उसमें आपको अपने सॉरी दोस्तों, हाँ, तो आपका जो 10वां स्टेप है उसमें आपको अपलोड करने हैं अपने डॉक्यूमेंट्स। तो आप एक एक करके, तो सबसे पहले आपको अपनी पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो भरनी है, जो कि 70 KB में होनी चाहिए। तो आप 70 KB में भर दें उसको। और कैंडिडेट के जो आपकी सिग्नेचर है वो अपलोड करनी पड़ेंगी आपको। और डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, तो जो आपकी जन्म तिथि की जो सर्टिफिकेट हो कुछ भी, तो आपको हाई स्कूल की या मार्कशीट, मार्कशीट भर सकते हैं आप, यहाँ लिखा भी है हाई स्कूल की मार्कशीट। और उसके बाद आप अपलोड करने पर एजुकेशनल सर्टिफिकेट, आप यहाँ पर आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट लगेगा, जो कि 100 KB का है। तो आप 100 KB में, और अगर आप चाहते हैं कि आप मोबाइल या कंप्यूटर से भर रहे हैं तो आपको फ़ोटो में प्रॉब्लम आ रही है, तो आपके लिए मैंने एक वीडियो बना के रखा है, जिसमें मैंने बताया कि आप फ़ोटो रिसाइजर का, फ्री ऑनलाइन फ़ोटो रिसाइजर का यूज़ करके अपनी फ़ोटो को KB में बदल सकते हैं, और जितनी KB की चाहिए उतनी KB की आप डाल सकते हैं। तो वहाँ से आप देख लें, नहीं तो उसकी भी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जहाँ से आप कर सकते हैं। तो आप आपका फुल फॉर्म भर जाने पर आपको प्रीव्यू करना है अपने, तो आप अपनी पूरी डिटेल चेक कर लें, पूरे हर एक स्टेप को चेक कर लें कि आपने कहीं गलत तो नहीं कर दिया। उसके बाद आप प्रिंट आउट लेना चाहें तो प्रिंट आउट ले लें, या अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लें, या प्रिंट आउट ले लें। और उसके बाद अगर मॉडिफाई आप पर कुछ गलत हो गया है या कुछ डिटेल छूट गई, तो आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं। और इस तरह से आपका पूरा फॉर्म भर जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके, तो बेल आइकन तो ज़रूर दबाना पड़ेगा नोटिफिकेशन के लिए आपको, तो बेल आइकन दबा दें, जिससे मैं आपको नए नए वीडियोज़ ला सकूं, जिसमें आपको बता सकूं किस फॉर्म को किस तरह से जल्दी से फिल कर सकते हैं आप मोबाइल और कंप्यूटर से घर बैठे, बिना कहीं, और फ़ोटो को भी रिसाइज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में ज़रूर जाएं और मुझे बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसे लगा, जिससे मैं आपको जल्दी से ही अच्छा सा वीडियो प्रोवाइड करा सकूं, नए नए रोज़गार के बारे में आपको डिटेल दे सकूं। तो थैंक यू दोस्तों।